परीदा, रेड लाइन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड की ओर से एक और सफल डिस्पैच। यूपीवीसी डबल हेड वेल्डिंग मशीन, भद्रक, ओडिशा के लिए। ये एडवांस्ड डबल हेड वेल्डिंग मशीन एक साथ दो कोनों पर प्रिसाइज और स्ट्रॉन्ग वेल्डिंग करती है, जिससे फ्रेम की स्ट्रेंथ और एक्यूरेसी दोनों परफेक्ट रहती है। डिजिटल कंट्रोल पैनल, एडजस्टेबल वेल्डिंग एंगल और स्टेबल हीटिंग सिस्टम इसे हाई प्रोडक्शन और लॉन्ग लाइफ परफॉर्मेंस के लिए आइडियल बनाते हैं। सीमलेस वेल्डिंग टेक्नोलॉजी की वजह से जॉइंट्स क्लीन, स्मूथ और एक्सेट्रा ड्यूरेबल बनते हैं। प्रीमियम यूपीवीसी विंडोज के लिए ज़रूरी परफेक्ट अलाइनमेंट, स्ट्रॉन्ग कॉर्नर्स और कंसिस्टेंट क्वालिटी, यही है पीआरएल वेल्डिंग मशीन की पहचान। प्रॉपर टेस्टिंग और सेफ पैकिंग के बाद मशीन को भद्रक, उड़ीसा के लिए डिस्पैच किया गया। परीदा, रेड लाइन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, बिल्ट विद प्रिसिजन, डिलीवर्ड विद प्राइड।